हेलो फ्रेंड्स, आप ये जो नर्सरी देख रहे हो दिस इज़ नियर आवर फार्म हाउस इन मजरूल नासिक। तो यहाँ पे हमने बहुत सारा प्लांटेशंस हमने भी अपने फार्म हाउस पे लगाया है। यहाँ से इनके रेट्स बहुत अच्छे होते हैं। स्टार्टिंग जो प्राइस है वो 30 रुपीज़ है और डिफरेंट टाइप्स ऑफ वेराइटीज़ आपको मिलेगी। इनका बहुत बड़ा नर्सरी है। ये फ्रंट एरिया में आपको दिखा रहा हूँ। तो अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो, ये भैया से मैंने कंफर्म किया, ये होम डिलीवरी भी इनके पास अवेलेबल है। तो आपको कौन सा प्लांट चाहिए कमेंट्स में बताइए, आपको होम डिलीवरी करके मिल जाएगा विदाउट एनी शिपिंग। और प्लीज़ सब्सक्राइब टू आवर चैनल। हाँ, केला कब थैंक आएंगे यू। उसको।